फैक्ट नंबर 1 कि आप जानते हैं जब भी आप टेंशन में हो या मूड ऑफ हो उस वक्त अपनी माँ से बात करें। माँ की आवाज़ आपके बॉडी में ऑक्सीटोसिन नाम के केमिकल को रिलीज करती है। फैक्ट नंबर 2 जो माता पिता छोटे बच्चों को रोने पर उनके हाथ में मोबाइल देकर शांत कराते हैं वह बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं, अपने बच्चों के जीवन के साथ खिलवाड़ भी कर रहे हैं। ऐसा वरिष्ठ शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एल के तिवारी का कहना है। उन्होंने ये भी कहा है कि 14 वर्ष तक के बच्चों के मोबाइल का उपयोग बहुत ही घातक होता है। इससे बच्चों में चिड़चिड़ापन और स्वभाव में जिद्दीपन आता है और लत लग जाने पर जब उन्हें मोबाइल से दूर रखा जाता है तो वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। फैक्ट नंबर 3 जितनी टेंशन आजकल के बच्चे ले रहे हैं इस टाइम पे ठीक उसी टेंशन 1950 के दिमागी मरीज वो लेते थे। अगर मेरे ऐसे वीडियो आप सबको अच्छे लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके 1 लाइक जरूर करिए।